हेलो दोस्तों, नमस्कार, प्रणाम, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने ज़िंदगी में खुश होंगे। तो दोस्तों, हमारे ब्लॉग मिथुन कुमार ब्लॉग्स में आपका प्रणाम, नमस्कार। दोस्तों, ऐसा ही ढेर सारा प्यारा आशीर्वाद दुलार देते रहिए। दोस्तों, आप लोगों का अच्छा वीडियो मैं देता रहूँगा टाइम टाइम पे। और दोस्तों, अब मॉर्निंग का टाइम है, इसलिए आप सभी को गुड मॉर्निंग दिल से। देख सकते हैं दोस्तों, हमारे मम्मी जी है जो यहाँ खाना बना रही है, जो कि सब्जी बनाने के लिए रेडी कर रही है। क्या बना रही है, नहीं बना रही है, देखते हैं दोस्तों। तो देख सकते हैं यहाँ जलावन रखा हुआ है और जलना रखा हुआ है, जो कि आम का है। देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे दूध भी रखा हुआ है, जो कि डब्बा में धरने वाले हैं। और यहाँ देख सकते हैं चुसनी है, जो हमारे पापा जी है, जो देख सकते हैं दूध को रखते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, दूध ढाने के माध्यम से देख सकते हैं उजला गया थोड़ा सा। देख सकते हैं दोस्तों, हमारे मम्मी जी है जो दूध अभी डब्बा में डाल रहा है धीरे धीरे, क्योंकि दूध उजला गया है। धीरे धीरे डाल रहा है अभी दोस्तों। और दूध अभी गरम गरम है दोस्तों, इसलिए अभी आराम आराम से डाल रहा है दोस्तों। इधर देख सकते हैं दोस्तों, आदमी लोग हैं। इधर देख सकते हैं पानी टंकी हमारे गांव के बीच में बना हुआ है दोस्तों, जो काफ़ी शानदार है। इसी से पानी आता है नल के माध्यम से, जो देख सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ हमारा छत है, और देख सकते हैं यहाँ सूर्य का प्रकाश हुआ है दोस्तों। और यहाँ देख सकते हैं दूध डाल दिया मम्मी जी, और थोड़ा बहुत बचा हुआ है दोस्तों। भूख लागल है, कोई खाना है बिरयानी बन गई। देख सकते हैं दोस्तों, इधर बच्चा भी खेल रहा है। ये देख सकते हैं दोस्तों, इधर में चाय बना के रेडी किया हुआ है, जो कि अभी पिया है आदमी लोग, और थोड़ा बहुत बचा हुआ है। इधर देख सकते हैं खाना बना रहा है दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों, इधर खिचड़ी बना रहा है, जो कि काफ़ी शानदार और अच्छा से बना रहा है दोस्तों। देखने में अच्छा लग रहा है दोस्तों। 10-15 मिनट लगेगा दोस्तों अभी बनने में, अभी टाइम है, जो कि काफ़ी मसाला डाल के इसमें बनाया हुआ है दोस्तों। तो बने रहे हमारे ब्लॉग्स में। देख सकते हैं दोस्तों, सूर्य का प्रकाश हो चुका है, मौसम रंगीन और हरा भरा है। और देख सकते हैं इधर पानी टंकी है, जो काफ़ी शानदार और अच्छा लग रहा है देखने में दोस्तों। 70-80 सेंटीमीटर के माध्यम से बनाया हुआ है, ऊंचाई के माध्यम से, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है और देखने में बहुत बेहतरीन है, जो गांव के बीचों बीच में बना हुआ है और अट्रैक्टिव लग रहा है दोस्तों। देख सकते हैं हमारी मम्मी जी आ रही है, और इधर में देख सकते हैं खाना बनाने के लिए रेडी कर रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों, क्या बनाती है मम्मी जी, देखते हैं क्या बनाने के लिए रेडी कर रही है, नहीं कर रही है, तो देखते हैं। तो बने रहे हमारे वीडियो में। देख सकते हैं दोस्तों, हमारे मम्मी जी है जो सब्जी बनाने के लिए मसाला डाल चुके हैं, जो कि हल्दी अभी डाला हुआ है और मिर्ची नहीं डाली है अभी। तो अभी सब्जी बना रही है, जो है आलू का सब्जी है और सोहजन मिलाया हुआ है, उसी का सब्जी बनाया हुआ है, बनाने के लिए रेडी कर रही है। तो आप लोग को दिखाई दे रहा होगा दोस्तों। मसाला इसमें डालने के माध्यम से कुछ मसाला बचा हुआ है, इसलिए मसाला मम्मी जी गई है लाने के लिए, जो कि आ रही है, देख सकते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे मसाला जो लाया है, जो
देख सकते हैं डाल दिया है। और उसके बाद मिक्स करने के बाद सब्जी बनाएंगी। आलू सोजन का सब्जी बनाने के लिए रेडी कर चुकी है मम्मी जी हमारी, जो देख सकते हैं। आप उसके बाद मसाला मिलाने के बाद दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे नमक मिला रहे हैं दोस्तों। नमक मिलाने के बाद देख सकते हैं आप मिलाएंगे और छोलनी से मिला के और मिक्स करने के बाद उसके बाद सब्जी रेडी कर रहा है दोस्तों। और देख सकते हैं कितना शानदार से बना रही है सब्जी। देख सकते हैं दोस्तों मसाला मिलाने के बाद और नमक मिलाने के बाद देख सकते हैं दोस्तों मम्मी जी हमारी है जो सब्जी में पानी डाल चुके हैं। और उसके बाद खदकाने के बाद निकालेगी दोस्तों। आधा बना के रेडी कर दिया। उसके बाद अब कुछ ही देर में झाँपने के बाद उसके बाद रेडी होने के बाद दोस्तों उसके बाद बन के रेडी हो जाएगा सब्जी। इधर देख सकते हैं दोस्तों एक बच्चा घूमता है और जो कि पढ़ता लिखता नहीं है, सोचे बवाता है। ऑल बॉल की तरह बवाता रहता है दोस्तों। इसको कोई नहीं कुछ कहता है, स्कूल भेजता नहीं है बच्चा उच्चा को। देख सकते हैं दोस्तों हमारे मम्मी जी है जो सब्जी बना रही है। और उसके बाद रोटी बनाने के लिए देख सकते हैं आटा गूंद रही है। और इधर में हमारे पापा जी है जो देख सकते हैं खाना खाए जस्ट। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों खाना बनाने के लिए रेडी कर रही है दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों अभी सब्जी बनाने के लिए रेडी करने के माध्यम से सब चीज़ मिलाने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे अति कर लिया है दोस्तों। और काफ़ी अच्छा लग रहा है। पूरा रेडी करने के बाद मसाला मिक्स होने के बाद देख सकते हैं सब्जी फ्राई हो रहा है। और खदकने के बाद निकालेगा और उसके बाद दोस्तों हम लोग खाएंगे। और इधर में देख सकते हैं रोटी बनाने के लिए मस्त रेडी किया है आटा। देख सकते हैं दोस्तों रोटी बनाने के लिए रेडी किया कर रहा है मम्मी जी हमारी। और इधर देख सकते हैं जो सब्जी बनाने के लिए रेडी कर रहा है दोस्तों। सब्जी आलू का है और सोजन का मिक्स बनाया हुआ है दोस्तों। उसी का सब्जी बन रहा है दोस्तों और रेडी कर रहा है दोस्तों, जो कि काफ़ी अच्छा है। और इधर लक्ष्मी है जो देख सकते हैं दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों हमारे मम्मी जो है जो सब्जी बन रहा है उधर में। और इधर में देख सकते हैं रोटी बना रही है। इधर देख सकते हैं दोस्तों बिरयानी खा रहा है जो अभी बिरयानी बनाया है। इधर साइड बनाया हुआ है जो हांडी में रखा हुआ है दोस्तों, देख सकते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे बिरयानी बना है, इसी में से सब खाएगा। और उसके बाद यहाँ देख सकते हैं दोस्तों एक बच्चा है, देख सकते हैं दोस्तों इधर बच्चा है और इधर बच्चा का देख सकते हैं अति कर रहा है दोस्तों। स्कूल जाने के लिए रेडी कर रहा है दोस्तों। भाभी रेडी कर रहा है। देख सकते हैं दोस्तों सब्जी बनाने के लिए रेडी होने वाला है दोस्तों। उसके लिए हम करछुल से थोड़ा लाड़ देते हैं। ऐसे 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 करछुल से नहीं लाड़ते हैं, छुलनी से लाड़ते हैं दोस्तों। दोस्तों आलू देख सकते हैं सीज के रेडी हो चुका है और थोड़ा बहुत बचा हुआ है, थोड़ा और टाइम लगेगा दोस्तों। दोस्तों थोड़ा देर और लगेगा, इसके लिए मैं वेट कर लेता हूं। और उसके लिए
मैं थोड़ा झाँप लेता हूँ, झाँप देते हैं, थोड़ा देर के बाद खोलेंगे दोस्तों। इधर देख सकते हैं दोस्तों हमारा साइकिल का क्या हाल कर दिया है, ब्रेक तोड़ दिया गया है। तो देख सकते हैं यहाँ पे तोड़ दिया है साइकिल का ब्रेक। उसके लिए मैं जाऊंगा, उसके बाद लगाने के लिए जाऊंगा। जो हमारे देख सकते हैं हमारे भैया है जो तोड़ दिया है ले जाके। उसके बाद हम जाएंगे बाजार लेके जाएंगे, उसके बाद लगाएंगे। और इधर देख सकते हैं मौसम कितना रंगीन है और कितना नेचुरल है दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों स्कूल जाने के लिए बच्चा को रेडी कर रहा है, जो कि नहाया नहीं है, ठंडी का टाइम था इसलिए नहीं नहा पाया और बच्चा को रेडी कर रहा है दोस्तों। दोस्तों स्कूल जाने के लिए रेडी करने के लिए देख सकते हैं यहाँ पे बच्चा को रेडी कर रहा है दोस्तों। दोस्तों हमारे ब्लॉग में आपका स्वागत है दोस्तों। ढेर सारा प्यार आशीर्वाद दुलार देते रहिए और इसी प्रकार हम अपना लाइफ स्टाइल ब्लॉग बनाते रहेंगे और आप लोग के बीच देता रहूँगा दोस्तों। देख सकते हैं इधर में मैं जा रहा हूँ दोस्तों। मौसम एकदम रंगीन है दोस्तों। अभी तक मम्मी जी खाना नहीं बनाई है, टाइम लगेगा दोस्तों, उसके लिए मैं थोड़ा वेट करूंगा। दोस्तों दूरा पे एक खटिक आया है, जो होली का टाइम है दोस्तों, उसके लिए एक बकरी खरीदने के लिए आया है दोस्तों। तो आप लोग को मैं दिखलाऊंगा दोस्तों। तो देख सकते हैं बकरी कैसे खरीदता है नहीं खरीदता है, जो देखता आता हूँ आप लोगों को। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे आ चुका है, जो होली का टाइम है, जो बकरी को खरीदने के लिए आया हुआ है। ये छोटा बकरी है, इसको देख सकते हैं जो खटिक है जो आ चुका है दोस्तों होली के माध्यम दोस्तों। इतना छोटा बच्चा है उसके बेच रहा है दोस्तों, होली के दिन है इसलिए बेच रहा है दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों हमारे मम्मी जी है जो बकरी खरीदने के लिए आया है, और हमारे पापा जी यहाँ बैठे हुए हैं दोस्तों। देख सकते हैं ये बच्चा बेचने वाला है दोस्तों 1000 में। देख सकते हैं दोस्तों बकरी खरीद लिया है 1000 में। तो अभी छोटा सा है, होली का टाइम है इसलिए उसको बेच दिया 1000 में बेचा। खट्टी का भी ले
दोस्तों खस्सी तो बेच लिया, होली के लिए बेच दिया है खस्सी। पापा जी हमारे जो कनी छोटा सा है फिर भी बेच दिया है, क्योंकि होली का टाइम चल रहा है दोस्तों, इसलिए बेच दिया है। दोस्तों ये बोर्ड के दिखलाने के माध्यम से यह बतलाना चाहता हूँ मैं कि मेरा घर का बोर्ड है जो सही है, परंतु इसमें है जो पंखा का जो लाइन है ना जो खराब हो चुका है, उसको मैं आज ठीक करूँगा दोस्तों। देख सकते हैं यहाँ पे गड़बड़ हो चुका है दोस्तों। इधर देख सकते हैं दोस्तों हमारे भाभी जी है जो रौदा में बैठा हुआ है, खड़ा हुआ है दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों हमारे मम्मी जी है जो सब्जी बना के रेडी करके यहाँ पे रख दिया है। सब्जी बनाने के बाद उसके बाद रोटी बनाने के लिए रेडी हो कर रही है रोटी, तो दिखलाते हैं। देख सकते हैं दोस्तों बच्चा को यहाँ अथी नमक मिला के देगा रोटी, उसके बाद खाएगा बच्चा। नमक के साथ रोटी मिलाने के बाद बच्चा खाएगा दोस्तों, देख सकते हैं। देखेंगे दोस्तों इधर बच्चा बोल रहा है। देख सकते हैं दोस्तों रोटी मिलाने के बाद नमक के साथ और बच्चा को दे दिया, उसके बाद खाएगा। खाओ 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 खाओ। देख सकते हैं दोस्तों खा रहा है। देख सकते हैं दोस्तों हमारे मम्मी जी है जो रोटी बना रही है, धूप उगा हुआ फिर भी रोटी बना रही है, क्योंकि लेट हो जाता है काम धाम करने में और अगना घर का काम भी करने में। और देख सकते हैं दोस्तों रोटी बनाने के लिए रेडी कर रही है और थोड़ा बहुत बचा गया है और थोड़ा टाइम लगेगा दोस्तों। दोस्तों हमारे वीडियो को जो भी लोग देख रहे हैं सबको दिल से नमस्कार प्रणाम। हमारा वीडियो कैसा लगा होगा दोस्तों, अच्छा लगा होगा और थोड़ा बहुत गड़बड़ लग रहा होगा तो कमेंट करके बताइएगा। बाकी इतना ही कहना चाहते हैं कि मिथुन कुमार ब्लॉग्स को ढेर सारा प्यार आशीर्वाद दुलार देते रहिए और आप लोगों का ऐसा ही हौसला बनाए रखिए, ताकि मैं आप लोगों का नया वीडियो देता रहूँगा ब्लॉगिंग के माध्यम से। जो भी हमारे लाइफ में घटित होता है वो सब वीडियो आप लोग को देता रहूँगा दोस्तों टाइम टू टाइम। दोस्तों कोई भी प्रॉब्लम होगा तो दोस्तों कमेंट में बताइएगा हमारा वीडियो कैसा लग रहा है दोस्तों। तो इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जब तक कि लव यू, बाय, धन्यवाद, नमस्कार, प्रणाम।